जम्मू से आगे पुंछ से आपके दर में आए हैं तो मेरी गुरु रामदास जी को रिक्वेस्ट है कि इनको तंदुरुस्त करना ठीक करना ये जो जंग है जो पाकिस्तान ने हमारे साथ पहले पहलगाम में पाकिस्तान के जो मुस्लिम टैरिस्ट थे उन्होंने अटैक किया अब जो वो कर रहे हैं हमारे जो सिविल के लोग हैं उन पे पर अटैक करना बहुत बुरी बात है और उन्होंने किया है और एक में जो बीती रात भी अमृतसर में और खासा में अमृतसर एयरपोर्ट पे काफी जगहों पे और हमारा बॉर्डर पे या नाले के आगे बल्लरवाल एरिया है उधर आम सामने फायरिंग हुई है इधर उन लोगों ने ड्रोन के साथ अटैक करने की बहुत कोशिश की है मेरा अपने फौज के जवानों को सलूट है उनकी जितनी भी शिफ्ट की जाए थोड़ी है सर, पंजाब सरकार तो जिन्होंने एक मिनट जिन्होंने जिन्होंने इतनी बहादुरी से हमें सेफ रखा अमृतसर को जरा सेफ रखा और रात जो हमले हुए उनको नकार दिया तो पंजाब सरकार जो है पंजाब सरकार इनका इलाज जो फ्री करेंगी सिविल सर्जन मेरे साथ आए इनका इलाज हम फ्री कराएंगे कोई भी जो जख्मी हो गया जंग के बीच उनका इलाज कराएंगे हमने गुरू नानक हॉस्पिटल में भी कोई करीब से सौ बेड का प्रबंध किया है और अमृतसर में जितने प्राइवेट हॉस्पिटल हैं सभी को जो बोला गया है कि सभी ने कोई भी जंग के मैदान से कोई फौजी आ जाए कोई सिविल वाला आदमी आ जाए उनका फ्री इलाज जोड़ा करना है उनका पे जो है पंजाब सरकार करेगी ये हमारी तरफ से सरदार भगवंत सिंह मान जी की तरफ से मैं आपको बोलना चाहता हूँ हम लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं कल भी किसी ने लाइट जगाई थी उनके घर पे हमला हो गया और अमृतसर में भी ऐसे लोग देखे जा रहे हैं अपने घर की लाइटें ऑफ नहीं कर रहे हैं। और सड़कों पे घूम रहे हैं देखिए मैं लोगों को ये अपील करना चाहता हूं कल बीते कल हमने मीटिंग की थी जे जंग का माहौल है हमारा जो दुश्मन है बहुत शैतान है और पड़ोस में है तो सभी लोगों को जो हमारे जिला अधिकारी है उनकी बात माननी चाहिए जो हमारे फौज के अधिकारी हैं फौज के अफसर जो बोलते हैं उनकी बात जो माननी चाहिए रात को जब भी ब्लैक आउट हो जाता है तो सबको अपनी लाइटें बंद करनी चाहिए और सड़कों पे मत आओ क्योंकि किसी का नुकसान हो गया जैसे आप बोल ही रहे हो कि उन लोगों ने एक लाइट जगाई हुई थी तो उधर अटैक हो गया तो मैं सबको बेनती करूंगा भाई साहब बड़े हालात खराब हैं सब लोग फौज के साथ दिए फौज का साथ दिए और जिला अधिकारियों की हर बात मानिए ता ही आप और आपका परिवार सेफ रह सकते हो जे आपने लाइट वगैरह आप जगानी बंद ना की थे आपका कोई नुकसान हो गया तो कौन जुमेदार है सो so, जब ब्लैक आउट हो जाता है तो सभी लोगों को बेनती है चाहे दुकानदार है चाहे घर आया कोई भी है सभी को बेनती है कि वो अपनी लाइटें बंद कर दें और जैसे ही मतलब ब्लैक आउट हटता तो आप जगा लें तो मैं आपको सभी को बोलूंगा कि हम अमृतसर में रह रहे हैं अमृतसर के बॉर्डर के एरिया में रह रहे हैं सबको फौज की बात माननी चाहिए सबको हमारे जिलाधिकारियों की बात माननी चाहिए आप आपकी आपकी तो कर से कर रहे हैं। नहीं नहीं अभी जा रहा हूँ तो अभी तो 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 जा रहे हैं अटारी हाँ ग्यारह बजे स्टार्ट करेंगे अटारी से स्टार्ट करूंगा उसके बाद आगे जो बॉर्डर के गांव है हमारे उधर जाएंगे लोगों को मिलेंगे और जिस एरिया में रात फैल हुई है उस एरिया में भी हम जाएंगे जाएंगे बॉर्डर पे रहेंगे हम अपने लोगों के साथ ही रहेंगे लोगों को कल्ला नहीं छोड़ेंगे सरकार लोगों के साथ है हम साथ है मैं साथ हूं हमारी गवर्नमेंट सरदार भगवंत सिंह मान की सरकार जो है इस औखी घड़ी में लोगों के साथ